आवास हर आदमी के लिए। इतने सस्ते मकान बनाए हम कि वो मकान आम आदमी की पॉकेट के हिसाब से है। जिंदगी का बस इतना ही फलसफा है, रोटी कपड़ा और मकान। हर इंसान की ख्वाहिश अच्छी आमदनी और घर की होती है। एक ऐसा घर जहां शाम को वो थक कर लौटे और बालकनी में बैठकर परिवार संग सुकून का समय बिताए। इस ख्वाहिश को हकीकत में बदलने का नाम है एडको डेवलपर्स, जो आम आदमी को उसके सपनों का घर सस्ते दामों में मुहैया कराते हैं। अमर उजाला की खास पेशकश माई सिटी टॉक में आज हम बात करेंगे मेरठ के एडको डेवलपर्स प्राइवेट लिमिटेड की। 1983 में मैं इस व्यापार में आ गया था रियल एस्टेट के, और विज़न भी इस तरह से डेवलप हुआ कि हेरिडिटी कह दीजिए कि मेरे दादा लाला भिक्कू लाल जी जो है वो लाहौर से बीई मैकेनिकल थे। मेरे पिताजी भी इस बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की लाइन में थे, तो शहर को कुछ नया देने का मन बनाया। तो आवास आम आदमी के लिए और आवाज़ आम आदमी के लिए, तो उस नाते एडको डेवलपर प्राइवेट लिमिटेड है। जब मैं शहर में निकलता हूँ या निकलता था, तो मकानों के बाहर छज्जों पे सूखते हुए कपड़े मुझको बड़े बुरे लगते हैं, अब भी बुरे लगते हैं। लेकिन लोगों की मजबूरी है, शायद घर छोटे हैं तो धूप छज्जों पर ही आती है, तो वो उस पर सुखाते हैं। तो ये सब कैसे ठीक हो, ये शहर गंदा ना लगे, शहर अच्छा लगे, इस सब के लिए एक सोच डेवलप हुई। जो कुछ भी हम अपना काम करेंगे, व्यवसाय करेंगे, वो शहर की सुंदरता और भव्यता के अनुरूप करेंगे। और ट्रैफिक सुव्यवस्थित चले तो पहली बार डिवाइडर सड़कों पर मेरठ में मैंने बनवाने शुरू किए। मैं बाहर से कभी कोई चीज़ खरीद के नहीं लाया। पत्थर मार्बल का ट्रक मैं राजस्थान से कभी सीधे नहीं लाया। लकड़ी का ट्रक मैं सीधे कभी जाकर गोरखपुर से या के मध्य प्रदेश से नहीं लाया। मैं काम करता हूं तो मेरे शहर के जो और व्यवसायी हैं उनको भी मेरे से लाभ मिले, तो मैंने उनसे रिटेल में ही वो चीज़ें खरीदी। हम जो व्यापार करते हैं उस व्यापार से हमें अपनी वणिक वृत्ति तो उसमें होती है, हमको लाभ उसमें हो, हम उसमें कमाई करें, जीवन यापन हमारा हो। लेकिन वणिक वृत्ति के साथ वो देश और शहर के लाभ से भी जुड़ा होना चाहिए।